अब घबराएगा हर अपराध और अपराधी। अब होगी हर अपराध पर हमारी नजर। घातक रिपोर्टर। नमस्कार, घातक रिपोर्टर में एक बार फिर स्वागत है। अब खबर देवनगर से। देवनगर बारिश ने तोड़े 10 साल पुराने सारे रिकॉर्ड। भारी बारिश से तहसील गैरतगंज के आसपास के क्षेत्रों में हुआ काफी नुकसान। ग्राम पंचायतों में अचानक मानसून ने दिखाया अपना रौद्र रूप। 24 घंटे लगातार हुई बारिश के कारण गैरतगंज की ग्राम पंचायतों में हुआ हाहाकार। ग्राम पंचायत गढ़ी में बारिश के कारण हुआ काफी नुकसान। ग्राम पंचायत देवनगर में भी नदी, नाले, बाजार प्रांगण, गांधी मार्ग, रोशन मोहल्ले हुए जलमग्न। भारी बारिश से देवनगर के मेन मार्केट गांधी मार्ग में 4 फीट तक भरा रहा पानी। पूरे मार्केट में पानी भरा रहा। हायर सेकेंडरी स्कूल परिसर भी पानी से रहा जलमग्न। छात्रों को आने जाने में हुई असुविधा। तहसील टप्पा देवनगर से लगे हुए ग्राम धनियाखेड़ी, सफदरपुर में नदी नाले रहे उफान पर। ग्रामीणों घर में पानी घुसने से हुआ काफी नुकसान। घातक रिपोर्टर के लिए गैरतगंज से राजेश शाहू की रिपोर्ट। अगर पसंद है आपको घातक रिपोर्टर और घातक रिपोर्टर की खबरें तो आज ही लाइक और सब्सक्राइब करें। आज ही शेयर करना ना भूलें। घातक रिपोर्टर की प्रति बुक कराने के लिए आज ही संपर्क करें 9329393447 पर।